यूट्यूब चैनल पर सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। इससे जो नोटिफिकेशन वो आपको मिलती है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, इससे मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। सुपर चैट, सुपर थैंक्स का सभी लोग प्रयोग कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, मेंबरशिप ले लीजिए। बहुत ही कम पैसे में अवेलेबल है और अगर आपको कोई प्रोडक्ट बाय करना वो भी आप कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर बात करेंगे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के नॉन टीचिंग रिक्रूटमेंट के बारे में। आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका, आप लोगों को पता हो गया होगा, आप लोगों ने अपना लिस्ट देख ली होगी। अब यहाँ पे हम बात करेंगे आपका कि जो आपका रिज़ल्ट आया है उसमें आपका स्किल टेस्ट किसी में होना, किसी में टेस्ट होना है और किसी में आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होना और किसी में आपका स्किल टेस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, इस प्रकार से सभी है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले ये देखिए, हम लोग 5 तारीख को ये जारी हुआ है रिजल्ट किसका, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट फॉर द ट्रेड टेस्ट होगा किसका, सीनियर टेक्नीशियन का। तो आप सभी ने अपना नाम देख लिया होगा जो लोग सेलेक्ट हो गए हैं। और देखिए आपका ट्रेड टेस्ट कब होगा सीनियर टेक्नीशियन का। आपका टेस्ट 20 जनवरी को होगा 2024 को। रिपोर्टिंग टाइम सुबह आपका ट्रेड टेस्ट जो है वो 1 बजे से 1:30 बजे के बीच आपका ट्रेड टेस्ट होगा। और वेन्यू आपका क्या होगा, कहाँ पे होगा, ओल्ड गैलरी क्लासरूम NIT सिलचर असम में। तो इस प्रकार से आपका ये किसका है, सीनियर टेक्नीशियन का ट्रेड टेस्ट। सीनियर टेक्नीशियन का आपने ट्रेड टेस्ट देखा कब और कहाँ होगा। और अभी देखते हैं टेक्नीशियन का 5 को, ये भी इनकी लिस्ट आई है। इसमें आपका देखते हैं ट्रेड टेस्ट कब और कहाँ पे होगा टेक्नीशियन वाले में। तो आपका ये 20 जनवरी को होगा 2024। रिपोर्टिंग टाइम सुबह 8 से 8:30 के बीच में आपका होगा ट्रेड टेस्ट। और वेन्यू ओल्ड गली क्लासरूम NIT सिलचर में आपका ट्रेड टेस्ट होगा। नेक्स्ट देखते हैं, ये आपका सुपरिटेंडेंट का है 5 को, इसका भी शॉर्ट लिस्ट का आया है रिजल्ट किसका। ये आपका क्या होगा, इनमें कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा आपका, किसमें, सुपरिटेंडेंट वाली पोस्ट में। कब होगा, किस डेट में होगा और कहाँ पे होगा, ये देख लीजिए। ये 19 जनवरी को आपका इसका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। कहाँ पे होगा, मतलब 10 बजे से 11 बजे के बीच होगा आपका। वेन्यू क्या है, सेंट्रल कंप्यूटर सेंटर NIT सिलचर में आपका ये कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। फिर ये स्टेनोग्राफर का देखते हैं 5/1/2024, इस पर लिस्ट आई है। तो इसका आपका कब होगा, आपका इसमें क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट कब होगा आपका, ये देखिए 19 जनवरी को होगा 2024 में। कब रिपोर्टिंग टाइम सुबह 10 बजे है। वेन्यू सेंट्रल कंप्यूटर सेंटर NIT सिलचर असम में। तो सभी लोग 19, 20, 21 को पहुंच जाइए। अपना जिन पोस्टों का आपने फॉर्म भरा है, अपना कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ट्रेड टेस्ट, स्किल टेस्ट, उसके बाद फिर आपका टाइपिंग टेस्ट सभी लोग अच्छे से दीजिए, तैयारी कर लीजिए। सिलेक्ट हो गए हैं जो लोग तो अच्छे से तैयारी कीजिए। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो मेरा आएगा उसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या क्या चीज़ें ले जानी उसके बारे में आएगा। और उसके बाद इसी दिन आपका DV भी होगा, जिस दिन आपका ट्रेड टेस्ट, स्किल टेस्ट जो भी आपका पोस्ट के लिए है होगा उसी दिन। और उसके बाद आपका सिलेबस क्या है, क्या पहुंचा जाएगा स्किल टेस्ट में। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए।